गाइस साइंस ने आज बेशक बहुत तरक्की कर ली है, पर आज भी ऐसे अनसुलझे रहस्य हैं जिन्हें साइंस प्रूव नहीं कर पाया। नंबर 1, साउंड भी लाइट जनरेट करती हैं। दरअसल जब साउंड वेव्स पानी को हीट करती हैं तो बबल्स बनते हैं और बबल्स के कोलैप्स करने से पिको सेकंड तक लाइट जनरेट होती है। पर ऐसा क्यों होता है, साइंस के पास इसका कोई भी सही एक्सप्लेनेशन नहीं है। नंबर 2, फिल्मों में हमें इस टाइप के डायनासोर दिखाए जाते हैं, पर डायनासोर का एक्चुअल कलर साइंस को भी पता नहीं है। पाए गए जीवाश्मों के हिसाब से डायनासोर के शरीर पर कलरफुल पंख भी पाए जाते थे, तो डायनासोर उस हिसाब से कुछ ऐसा दिखता है। नंबर 3, पैरानॉर्मल एक्टिविटी जिसे पूरी दुनिया में महसूस किया जाता है। साइंस के अनुसार ये केवल एक वहम है। यहाँ तक कि JREF यानी कि जेम्स रैंडी एजुकेशनल फाउंडेशन ये दावा करती है कि अगर आप प्रूव कर दो पैरानॉर्मल एक्टिविटीज सच में होती हैं तो वो आपको $1 मिलियन का इनाम देगी। गाइस अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए और ऐसे ही मजेदार फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए।